एक बार की बात है, एक चालाक बिल्ला और एक बातूनी तोता एक ही पेड़ के नीचे रहते थे। तोता हर सुबह गाना गाकर सबको जगाता, जबकि बिल्ला देर तक सोता रहता। एक दिन तोते ने हंसते हुए कहा, बिल्ले, तुम बहुत आलसी हो। बिल्ला मुस्कुराया और बोला, मैं सोच समझकर काम करता हूं। तभी एक शिकारी पास आया। तोते ने जोर से चिल्लाया, भागो, शिकारी आ गया। बिल्ला फौरन पेड़ पर चढ़ गया और तोता उड़ गया। शिकारी खाली हाथ लौट गया। बिल्ला बोला, तोते, तुम्हारी आवाज ने हमारी जान बचाई। तब से दोनों गहरे दोस्त बन गए। फिर से लाइक सब्सक्राइब नहीं किया?